Hello everyone, good morning to all. This is Sunita Yadav, your science teacher. In today's class, we discuss chapter number 18 in your NCERT book. The chapter name is Air and Water Pollution. In previous classes, we complete the air pollution and what their causes and how we reduce air pollution. All the points we discussed in previous classes. In today's class, we take a new topic. This is water pollution. First, we understand what is water pollution. The contamination of water with harmful unwanted substances like domestic sewage and toxic industrial waste, some chemicals, maybe pesticide, fertilizers, which cause harmful effect on both living organism and non-living objects is called a water pollution. Okay. Next one is the harmful and unwanted substance which contaminate the water are called water pollutant. Those substances such as a fertilizer, pesticides are the cause the pollution of a water pollution. So both are the water pollutant. Okay, so that substances, yeah, that particular harmful substances cause the water pollution are called a water pollutant. Okay, in class 7th, we also learned water is a precious resource. Think and list the various activity. क्योंकि seventh class में भी हमने read किया था कि water कैसा precious resource क्या है, एक precious resource है. उसकी हम daily routine में different type की जो activity करते हैं, we need water and some cases की increase the population, industries and agriculture activities. All things are increases day by day and cause the water dirty. That's why our water is polluted. Okay, whenever harmful substances such as sea waste, toxic chemicals, still all mix in water and cause the water pollution and all these things, the substance that pollute water are called as a substance water ko pollute karte hain are called water pollutants. Okay, next, how does water get polluted? एक water polluted कैसे होता है? First case study in गंगा, जैसे हमने air pollution के अंदर study की थी ताजमहल की, ठीक है? तो water polluted में हम first case study है गंगा. गंगा is the one of the most famous river of India. It sustains most of the northern, central, eastern Indian population. Millions of people depend on it for their daily needs. जो भी north side के हैं या काफी लोग जो हैं अपनी बेसिक नीड्स के लिए गंगा रिवर पर डिपेंडेंट है. हाउएवर रिसेंटली अ स्टडी ऑफ द वर्ल्ड वाइड फंड फॉर नेचर फाउंड द गंगा इज वन ऑफ द 10 मोस्ट एंडेंजर्ड रिवर इन द वर्ल्ड वाइड फंड के अकॉर्डिंग. वर्ल्ड वाइड फंड के अकॉर्डिंग, नेचर के अकॉर्डिंग जो गंगा रिवर है वो 10 एक्सटिंक्ट होने वाले रिवर्स में से एक है. The pollution level has been rising for many years. इसका जो गंगा का pollution level है वो day by day या year to year क्या हो रहा है, increase हो रहा है. We have reached this stage because the town and the city is through with the river flows through large quantity of garbage. क्योंकि गंगा river के अंदर बहुत large quantity में जो garbage है, untreated sewage है, dead bodies है and many other harmful things directly transfer into the river. जब sewage है, dead bodies है या बहुत सारी जैसी harmful चीजें जो है डायरेक्टली ट्रांसफर की जाती है किसके अंदर, रिवर के अंदर, तो सो रिवर क्या होगी, पॉल्यूटेड होगी. और डेली ये एक्टिविटी ईयर टू ईयर इंक्रीज हो रही है, तो धीरे धीरे हम कह सकते हैं इनफैक्ट द रिवर इज डेड. एक टाइम ऐसा होगा जो रिवर जो है वो डेड हो जाएगी. At many places where the pollution level are so high that aquatic life cannot survive. अगर ये जो रिवर है जो हाई हो जाएगा, लेवल जो है पॉल्यूशन लेवल इतना हाई हो जाएगा तो एक्वेटिक लाइफ जो है वो भी उसके अंदर सरवाइव नहीं हो पाएगी. एन एम्बिशियस प्लान टू सेव द रिवर कॉल्ड गंगा एक्शन प्लान, जो ये इस तरीके के प्लान से गंगा एक्शन प्लान वाज लॉन्च्ड इन 1985. इट एम टू रिड्यूस द पॉल्यूशन लेवल इन द रिवर. तो इसमें मेन एम क्या है, पॉल्यूशन लेवल को डिक्रीज करने का, रिड्यूस करने का है ये जो गंगा एक्शन प्लान जो 1985 से कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है. हाउएवर द इंक्रीजिंग पॉपुलेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन हैव ऑलरेडी डैमेज्ड माइटली रिवर बियॉन्ड रिपेयर. जो इंडस्ट्रियलाइजेशन इतना इंक्रीज हुआ है ऑलरेडी इस रिवर को बहुत ज्यादा डैमेज कर चुके हैं. नाउ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज लॉन्च्ड अ न्यू इनिशिएटिव नोन एज नेशनल मिशन ऑफ क्लीन गंगा इन 2016. एक फर्स्ट एक्शन प्लान था 1985 में और न्यू एक्शन प्लान जो इसके रिगार्डिंग चला है वो नेशनल मिशन ऑफ क्लीन गंगा इन 2016.
Let us take a specific example to understand the situation of the Ganga at Kanpur in Uttar Pradesh. Kanpur ke paas mein, Uttar Pradesh ke paas mein Ganga ki kya situation hai? Has one of the most populated stretches of the river. Ye jagah aisi hai jahan par sabse zyada Ganga polluted hoti hai. Why? Kyunki Kanpur is the one of the most populated town. Pehli cheez hai ki jo Kanpur ka jo area hai wahan par population bahut zyada hai. तो वो अपनी बेसिक नीड के लिए मीन्स बाथिंग है, वॉशिंग है ना, तो वो ये सब चीजें गंगा में गंगा के पानी से करते हैं, तो इसीलिए गंगा का पानी जो है वो डर्टी हो जाता है. पीपल कैन सी बाथिंग, वॉशिंग क्लोथ्स डिफेक्टिंग इन द रिवर. दे ऑल्सो थ्रो गार्बेज एंड फ्लावर्स, आइडल्स ऑफ गॉड, गॉडनेस. और वो जो गॉड के ऊपर जो फ्लावर हम देते हैं उनको, जो या जो भी उनके ऊपर चढ़ाते हैं, वो सब फ्लावर्स जो है वो गंगा के अंदर बहा देते हैं. पॉलिथीन बैग्स के साथ में, दीज आर द नॉन बायोडिग्रेडेबल इनटू द रिवर. एट कानपुर द अमाउंट ऑफ वाटर इज कंपैरेटिवली स्मॉल टू फ्लो द रिवर इज वेरी स्लो. इसीलिए कानपुर में क्या होता है कि जो पानी का जो बहाव है वो भी थोड़ा स्लो है. इन एडिशन गंगा कानपुर हैज मोर देन 5000 इंडस्ट्री. और एक और बेसिक रीजन इसके साथ में जुड़ा हुआ क्या है कि कानपुर के अंदर अंदर 5000 इंडस्ट्रीज हैं. These include fertilizer, detergent, leather and paint industries. जिनके अंदर से mostly जो industries हैं वो कौन सी हैं? Fertilizers, detergent, leather and paint industry. These industrial unit discharge toxic chemical waste into the river. इन सब industries से कुछ chemical या toxic substance or toxic chemical waste release होता है, जिनको direct transfer कर दिया जाता है into the Ganga river. Based on the above information, think of the answer of the following. What are the factors responsible for polluted of the area? First of all, increasing population. Okay. Then next is कि वे इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज के नंबर्स इंक्रीज हो रहे हैं, उनसे निकलने वाले जो केमिकल वेस्ट है विदाउट ट्रीटमेंट डायरेक्ट ट्रांसफर हो जाता है किसके अंदर? गंगा के अंदर. नेक्स्ट इज जो कानपुर साइड में है ज्यादा पॉपुलेशन है, वहां के लोग उस गंगा के अंदर ही बात करते हैं, वॉशिंग क्लोथ्स करते हैं, तो दैट्स व्हाई गंगा इज पॉल्यूटेड. ओके. मैनी इंडस्ट्री डिस्चार्ज हार्मफुल केमिकल इनटू रिवर स्ट्रीम कॉजिंग द पॉपुलेशन ऑफ वाटर. ये भी एक बेसिक रीजन है, जितनी भी इंडस्ट्रीज है विदाउट ट्रीटमेंट जो भी हार्मफुल केमिकल्स हैं डायरेक्टली ट्रांसपोर्ट इनटू द रिवर, दैट इज द मेन पॉल्यूशन ऑफ वाटर. ये एक मेन कॉज है किसका? वाटर पॉल्यूशन का. एग्जाम्पल आर ऑयल रिफाइनरीज, पेपर फैक्ट्रीज, टेक्सटाइल एंड शुगर मिल्स ऑल्सो एंड द केमिकल फैक्ट्रीज. ओके. ये सारी फैक्ट्रीज जो है डायरेक्टली ट्रांसफर करती हैं, इसमें वाटर भी यूज आता है, वो उस वाटर को यूज करके और डायरेक्टली उसको गंगा रिवर में ट्रांसफर कर देते हैं. तो दैट्स ऑल अबाउट द causes of how Ganga polluted. These industry cause chemical contamination of water. These chemical release include arsenic, lead, fluoride. In chemicals के अंदर क्या क्या चीजें included होती है? Arsenic, lead, fluoride, which lead to the toxicity in plant and animals. जो ये जो fluoride है, maybe arsenic है, lead है, ये और ये सब toxic जैसे behave करते हैं किसके अंदर? Plant में and animals. There are regulation prevent this. Industries are supposed to treat the waste produced before discharging it into water. इन सबको पहले ट्रीट कर लेना चाहिए, जो भी हार्मफुल टॉक्सिक सब्सटेंस है इनको सेपरेट करना चाहिए, देन डिस्चार्ज द वाटर इनटू अ रिवर. द सॉइल इज आल्सो अफेक्टेड इन प्योर वाटर. अब इस तरीके का इम्प्योर वाटर जब सॉइल में जाएगा तो सॉइल इज आल्सो कॉज अ सॉइल पॉल्यूशन एंड कॉजिंग द चेंजेस ऑफ एसिडिटी. Growth of worms soil के अंदर होना start हो जाएंगे. We have learned in chapter first also the importance of pesticides and weedicide, the protection of crops. तो हम उसमें pesticides use करते हैं pest से protect करने के लिए crop को, and some weedicides use करते हैं ताकि extra जो unwanted plants हैं उन वो grow नहीं हो. तो the removal those chemicals we use to remove unwanted plants are called a weedicides. तो ये सब क्या है? weedicides है, pesticides है, सब chemicals हैं जो हम क्रॉप के प्रोटेक्शन के लिए यूज करते हैं. बट ये जो केमिकल्स हैं ये कहाँ है? सॉइल में. जैसे ही रेनफॉल होगा ये केमिकल्स डिसॉल्व होकर क्या होंगे? वाटर के साथ में ही ट्रांसफर हो जाएंगे, वाटर बॉडीज में एंटर होंगे, डिसॉल्व इन वाटर एंड वॉश्ड इनटू द वाटर बॉडीज फ्रॉम द फिल्ड. दे ऑल्सो सीप इनटू द ग्राउंड टू पॉल्यूट ग्राउंड वाटर. और धीरे धीरे यही जो वाटर है जिसके अंदर पेस्टिसाइड वीडिसाइड जो डिजोल्व हो गए वही वाटर ग्राउंड वाटर में सीप हो जाता है, यानी ट्रांसफर हो जाता है. हैव यू सीन पॉन्ड विच लुक ग्रीन फ्रॉम अ डिस्टेंस बिकॉज दे हैव अ लॉट ऑफ एल्गी इन देम. आपने कभी भी स्टेबल पॉन्ड को या ऐसे देखा होगा दूर से, तो आपने देखा होगा उसके ऊपर पूरे पे पहले वो जो है ग्रीन एल्गी ग्रो हो जाती है. दिस इज कॉज्ड बाय एक्सेसिव क्वांटिटी ऑफ केमिकल विच गेट वॉश्ड थ्रू द फ्रॉम द फील्ड.
अब ये जो एल्गी है वो क्यों ग्रो हो रही है, ऐसे पानी में ग्रो होती है जिसके अंदर केमिकल्स होते हैं, ठीक है, विच गेट वॉश फ्रॉम द फील्ड, एक्ट एज अ न्यूट्रिएंट, और यही केमिकल्स एल्गी को ग्रो होने के लिए एज अ न्यूट्रिएंट वर्क करते हैं, और एल्गी ऐसे पानी में जिसमें केमिकल्स बहुत ज्यादा है उसमें बहुत अच्छे से फ्लरिश करती है, यानी कि बहुत अच्छे से ग्रो होती है. मस्ट दीज एल्गी डाई, और धीरे धीरे जब ये एल्गी डाई होना स्टार्ट हो जाती है तो दे सर्व एज अ फूड फॉर डिकम्पोजर्स लाइक बैक्टीरिया. और फिर ये जो जैसे जैसे एल्गी भी डाई होगी तो धीरे धीरे डिकम्पोजर्स के लिए, बैक्टीरिया के लिए फूड का सोर्स होगी. अ लॉट ऑफ ऑक्सीजन इन द वाटर बॉडी गेट यूज्ड अप, दिस रिजल्ट इन अ डिक्रीज इन द ऑक्सीजन लेवल विच मे किल एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म, जिसके कारण धीरे धीरे वहां पर बैक्टीरिया का डिकम्पोजर्स का नंबर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें ऑक्सीजन लेवल धीरे धीरे उस वाटर का कम होगा, क्योंकि डिकम्पोजर्स और बैक्टीरिया जो एल्गी डाई हुई है उसको कंज्यूम करने के लिए ऑक्सीजन को बहुत ज्यादा यूज करेंगे. ओके, तो जो ऑक्सीजन को ज्यादा यूज करेंगे तो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के लिए जो ऑक्सीजन का लेवल है वो उतना नहीं बच पाएगा. एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म जो है धीरे धीरे डेफिशिएंट, बिकॉज ऑफ डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन, समटाइम्स अनट्रीटेड डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन, ये सब किल हो जाएगा. ये जो सिचुएशन है कि वाटर के अंदर ऑक्सीजन का लेवल जो है कम हो गया है, और इसकी वजह से वहाँ के जितने दूसरे जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं या एनिमल्स हैं वो डेड होना स्टार्ट हो जाते हैं, ऐसी सिचुएशन को हम बोलते हैं यूट्रोफिकेशन. क्या वर्ड यह है? यूट्रोफिकेशन. ओके, द लॉस ऑफ डिजॉल्व ऑक्सीजन फ्रॉम वाटर इन वाटर बॉडीज, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन की जो अमाउंट है वो कम हो जाएगी टाइम टू टाइम. जो ऑक्सीजन की डिमांड होती है, लॉस होता है ऑक्सीजन, सॉरी द लॉस ऑफ डिजॉल्व ऑक्सीजन फ्रॉम वाटर इन वाटर बॉडीज इज कॉल्ड द यूट्रोफिकेशन. अब ऐसी सिचुएशन आ जाए कि वाटर के अंदर जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसकी अमाउंट कम हो जाती है, तो ऐसी सिचुएशन को हम यूट्रोफिकेशन बोलते हैं. जैसे ही यूट्रोफिकेशन की सिचुएशन आएगी, दैट मीन्स जितने भी एक्वेटिक प्लांट हैं, एनिमल्स हैं, वो सब डेड होना स्टार्ट हो जाएंगे. ठीक है, रिकॉल एक्टिविटी 18.6. यू हैड इन्वेस्टिगेटेड सीवेज डिस्पोजेबल सिस्टम, यू आर लोकेटेड, यू आर कलेक्टेड फ्रॉम योर होम एंड वेदर, आपके आस पास में कोई भी इस तरीके का प्लांट हो जहाँ पर सीवेज का डायरेक्ट ट्रांसफर हो रहा है, वहां पर आप देखेंगे समटाइम अनट्रीटेड सीवेज इज थ्रोली डायरेक्टली इन टू द रिवर, डायरेक्टली उनको रिवर में डाल दिया जाता है. जैसे अपने बीकानेर की बात करते हैं तो सूर सागर वो जगह थी जहाँ पर सीवेज को विदाउट ट्रीटमेंट उस जगह पर कलेक्ट कर दिया जाता था, तो अभी तो सूर सागर की बहुत अच्छे से सफाई की गई है, वहां पर डायरेक्ट सीवेज का ट्रांसफर नहीं करते हैं. लेकिन जब पहले करते थे तो उस पानी के अंदर कितनी स्मेल आती थी, एल्गी कितनी ब्लूम करती थी उसमें ना, कितना अच्छे से ग्रो हुई हुई थी एल्गी, तो उसकी स्मेल, उसके पास से निकलना मुश्किल हो जाता. तो यही सिचुएशन गंगा रिवर की होने वाली है ना. तो इट कंटेन जो ये जो बेड स्मेल है या जो वाटर बॉडीज है वो वेस्ट हो रही है, किस वजह से? क्योंकि उस सीवेज के अंदर बहुत सारा फूड वेस्ट है, डिटर्जेंट है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है. कैन ग्राउंड वाटर गेट पॉल्यूटेड बाय सीवेज, और ऐसे पानी से ग्राउंड वाटर और पॉल्यूटेड हो जाता है. वाटर कंटेमिनेटेड विद सीवेज मेनी कंटेन, जो वाटर कंटेमिनेटेड है सीवेज का उसके अंदर क्या क्या है, बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, पैरासाइट्स विच कॉज अ डिजीज. और ऐसा पानी अगर हम पी लें, जैसे कहीं पॉन्ड से पानी पी लेते हैं कहीं से भी, तो उस या ऐसे पानी का ट्रांसफर हमारे टैप में आ जाए और ऐसा पानी कभी हम पी लेते हैं तो भी हमें कौन सी डिजीज हो जाएंगी? कोलेरा, टाइफाइड एंड जॉइंटिक्स. ये जो डिजीज है वो पॉल्यूटेड वाटर को ड्रिंक करने से होती है. ठीक है, द बैक्टीरिया प्रेजेंट इन द फीसेस ऑफ मैमल्स आर इंडिकेटर ऑफ द क्वालिटी ऑफ वाटर. इफ वाटर हैज दीज बैक्टीरिया, इट मींस दैट इट हैज बीन कंटेमिनेटेड बाय फीकल मैटर. इफ सच वाटर इज यूज्ड बाय अस, इट कैन कॉज वेरियस इन्फेक्शन. देखिए यहाँ पर नाम नहीं दिया बैक्टीरिया का, जो हमारी इंटेस्टाइन होती है ना वहां पर भी सब कुछ गुड बैक्टीरिया होते हैं, आपको पता होगा, उन्हें बोलते हैं ईकोलाई बैक्टीरिया. ठीक है, अब ये जो ईकोलाई बैक्टीरिया है, जो भी अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल है उसके साथ में कुछ बैक्टीरिया उनके साथ में ही ट्रांसफर हो जाते हैं बाहर फीसेस के साथ में. ठीक है, अगर वाटर के अंदर ईकोलाई बैक्टीरिया प्रेजेंट है, दैट मींस क्या हो रहा है, जो सीवेज का पानी है यानी फिकल मैटर जो है उस वाटर के कॉन्टेक्ट में आ जाता है इन चीजों से. हम प्रेजेंस ऑफ उस पर्टिकुलर उस बैक्टीरिया को देखेंगे, अगर वो बैक्टीरिया प्रेजेंट है दैट मींस जो हमारा वाटर है वो फीकल मैटर से कंटेमिनेटेड हुआ है. इफ सच वाटर इज यूज्ड बाय अस, इट कैन कॉज वेरियस इन्फेक्शन. और अगर इस टाइप का पानी अगर हम ड्रिंक कर लेते हैं या यूज कर लेते हैं तो बहुत सारे इन्फेक्शन हमारी बॉडी के अंदर हो सकते हैं. डू यू नो
हॉट वाटर कैन ऑल्सो भी पॉल्यूटेड. जो हॉट वाटर होता है वो भी बहुत ज्यादा पॉल्यूटेड होता है. दिस इज यूजुअली वाटर फ्रॉम अ पावर प्लांट एंड इंडस्ट्रीज. इट इज क्योंकि वो पानी जो है पावर प्लांट्स में यूज हो रहा है, इंडस्ट्रीज में यूज हो रहा है एज अ हॉट वाटर. इट इज रिलीज इन टू द रिवर और उस गर्म पानी को डायरेक्टली ट्रांसफर कर दिया जाता है कहाँ पर, रिवर्स में. इट रेजेज द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी. अब इतना गर्म पानी अगर किसी भी वाटर बॉडी के अंदर डायरेक्टली ट्रांसफर होगा तो रिवर का जो पर्टिकुलर जो भी टेम्परेचर है, जिस टेम्परेचर में वहाँ की एक्वेटिक लाइफ जो सर्वाइव कर रही है, तो वहाँ का सडन टेम्परेचर रेज हो जाएगा. एडवर्सली अफेक्टेड द एनिमल्स एंड प्लांट्स लिविंग इन इट. उसके अंदर वो डायरेक्टली अफेक्ट करेंगे उन प्लांट्स को और उन एनिमल्स को. नाउ नेक्स्ट वन इज वॉट इज पोर्टेबल वाटर. भाई हमें ऐसा पानी नहीं पीना है तो बीमारी हो जाएगी. हॉट वाटर वाला पानी नहीं पीना है, फीकल मैटर से कंटेमिनेटेड वाटर पानी नहीं पीना है, तो वॉट इज अ पोर्टेबल वाटर. फर्स्ट वी अंडरस्टैंड द वर्ड इज पोर्टेबल. वॉट इज पोर्टेबल वाटर इज सुटेबल फॉर ड्रिंकिंग इज कॉल्ड अ पोर्टेबल वाटर. ऐसा वाटर जो हमारे ड्रिंकिंग के लिए एकदम सुटेबल हो, ठीक है, जिसको ड्रिंक करने से हमें वी डोंट गेट अ इन्फेक्शन एनी टाइप ऑफ डिजीज, जिससे हमारे को किसी भी टाइप की डिजीज से कोई इन्फेक्शन ना हो, दैट टाइप ऑफ वाटर इज पोर्टेबल वाटर. ओके, लेट अस कॉन्ट्रैक्ट अ वाटर फिल्टर विद सिंपल एवरीडे मटीरियल. टेक अ प्लास्टिक बॉटल, कट इट इनटू टू हाफ एट द सेंटर, यूज द अपर हाफ एज अ फनल बाय पुटिंग इट अपसाइड डाउन इन द लोअर हाफ. Make layer in the water paper napkin or in fine clothes by cotton sand and then gravel and pour dirty water through the filter and observe the filter water. आप इन सब चीजों से उसको क्या कर ले, फिल्टर ले ले. जिससे जो लार्ज ग्रेन्यूल्स हैं या वेरी फाइन ग्रेन्यूल्स हैं वो इन पेपर नेपकिन के ऊपर ही रह जाएंगे, एक फिल्टर्ड वाटर जो है हमें मिल जाएगा. Bujo is very upset. He tells Paheli that he drank water which looked clear. Paheli usko bata raha hai, matlab Bujo unko bata raha hai ki bhai wo ekdam clear dikhne wala jo pani hai was without any smell. Uske andar koi smell bhi nahi, but still fall sick. Agar unhone aisa pani pi liya to bhi Bujo kya hai, sick ho gaya. To Paheli explained that water which looks clean, kuch pani kya hota hai, dekhne mein to clean hota hai, may still have disease causing microorganism. Lekin uske saath mein kya carry hote hain, disease causing microorganism bhi carry hote hain and dissolve impurity, aur kuch dissolve impurities bhi usme hoti hai. So it is essential to purify water before drinking. Pani ko peene se pehle ye पूरा हमें क्या जरूरी है कि उसको क्या कर लेना चाहिए, प्योरीफाई कर लेना चाहिए. ओके, फॉर एग्जाम्पल बाय बॉइलिंग. सबसे अच्छा वाटर को प्योरीफाई करने का जो मेथड है वो क्या है, बाय बॉइलिंग. वाटर विच इज सुटेबल फॉर ड्रिंकिंग इज कॉल्ड अ पोर्टेबल वाटर. यू हैव सीन हाउ वेरियस फिजिकल एंड केमिकल प्रोसेस इन द सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हैव टू क्लीन वाटर बिफोर डिस्चार्जिंग इट into water bodies. Similarly, municipality bodies treat the water before supplying it into a household. So, जो municipalities हैं वो भी पहले पूरा water को sewage treatment से pass on करती है and then supply करती है किसके अंदर, house के अंदर. 25% of the world population is without safe drinking water. आपको पता होगा कि हमारे world की जो 25% population है वो बिना विदाउट पॉल्यूटेड वाटर नहीं उनको मिलता है, उनको गंदा पानी ही पीने को मिलता है. लेट अस सी हाउ वाटर कैन बी मेड सेफ ड्रिंकिंग. कैसे हम अपने पानी को ड्रिंकिंग के अकॉर्डिंग कर सकते हैं. यू हैव ऑलरेडी सीन वाटर इज फिल्टर्ड. हम वाटर को प्रॉपरली फिल्टर करें. दिस इज अ फिजिकल मेथड ऑफ रिमूविंग इम्प्योरिटी. एक फिजिकल मेथड है इम्प्योरिटीज को रिमूव करने का. अ प्रॉपर हाउस होल्ड फिल्टर इज कैंडल टाइप फिल्टर. एक कैंडल टाइप फिल्टर आता है उसमें हम वाटर को फिल्टर कर सकते हैं. मैनी हाउस होल्ड यूज बॉइलिंग एज अ मेथड ऑफ ऑब्टेनिंग सेफ ड्रिंकिंग. और काफी घरों में पानी को उबाल कर गर्म करके भी पोर्टेबल वाटर में कन्वर्ट किया जाता है. बॉइलिंग टिल द जम. बॉइलिंग करने से क्या होता है, जो भी हार्मफुल या डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो किल हो जाते हैं. नेक्स्ट थर्ड मेथड इज क्लोरिनाइजेशन. क्लोरीन हमने पढ़ा था ना मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में, क्लोरीन टैबलेट हेल्प अस टू प्योरीफाई अ वाटर. क्लोरिनाइजेशन इज अ कॉमनली यूज्ड टू केमिकल मेथड फॉर प्योरीफाइंग वाटर. इट इज डन बाय एडिंग क्लोरीन टैबलेट एंड ब्लीचिंग वाटर टू द वाटर. और ब्लीचिंग वाटर जो है वो भी हेल्प करता है किस चीज के लिए, वाटर को प्योरीफाई करने के लिए. ये मस्ट बी क्वेश्चन, मतलब हमें ध्यान रखना चाहिए. वी शुड नॉट यूज मोर क्लोरीन टैबलेट, क्योंकि ज्यादा क्लोरीन भी हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होती है.
हमें ये प्रॉपर टेक केयर रखना चाहिए कि ज्यादा क्लोरीन टेबलेट को यूज नहीं करना चाहिए. What can be done? Investigate the level of awareness about the water pollution in your area. Collect data of there. So आपने आसपास के एरिया को देखें, वहाँ पर किस टाइप का वाटर जो है, ड्रिंकिंग वाटर का मेथड या सीवेज डिस्पोजल मेथड किस तरीके का है, और कौन सी वाटर बॉर्न डिजीज आपकी कम्युनिटी में ज्यादा स्प्रेड हो रही है. आप इस पूरे एक्टिविटी को करने के लिए डॉक्टर की या हेल्थ वर्कर्स की हेल्प ले सकते हैं, गवर्नमेंटल हो सकते हैं, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन से बात कर सकते हैं. व्हाट आर द मेजर बीइंग टेकन बाय देम फॉर जनरेटिंग अवेयरनेस. लॉ फॉर इंडस्ट्रियल यूनिट शुड बी स्ट्रिक्टली इम्प्लांटेड. जो भी इंडस्ट्रीज ओपन करते हैं उनके लिए जो लॉ बने हैं वो स्ट्रिक्टली उनको फॉलो करना चाहिए. सो दैट पॉल्यूटेड वाटर इज नॉट डिस्पोज ऑफ डायरेक्टली इन टू द रिवर. इसीलिए वो ताकि वो क्या नहीं कर पाए, जो पॉल्यूटेड वाटर है उसको डायरेक्टली रिवर के अंदर या लेक के अंदर ट्रांसफर नहीं करें. वाटर ट्रीटमेंट प्लांट शुड बी इंस्टॉल्ड इन ऑल इंडस्ट्री एरिया एट आर individual level. We should consider the safe water and not waste it. Reduce, reuse and recycle should be our mantra. हमें main चीज क्या है, use करनी चाहिए, हमें reduce, reuse और recycle properly चीजों को करना चाहिए ताकि waste कम होगा तो water pollution भी कम होगा. Think of your daily routine. How can you save water? आप अपने daily routine में देखें कि आप कैसे पानी को save कर सकते हैं. We can think of creative idea like reusing water used for washing and for other household tasks. For example, water used for washing vegetable may be used for water plant. आपने जब vegetables का wash किया उससे जो बचा है पानी उसको आप अपने garden में use कर सकते हैं. Pollution is no longer a distant phenomena. Pollution एक बहुत बड़ा और वैसा फिनोमेना नहीं है. इट इज अफेक्टिंग द क्वालिटी ऑफ अवर डेली लाइफ. वो अफेक्ट करता है हमारी क्वालिटी को डेली लाइफ की. अनलेस वी ऑल रियलाइज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड स्टार्ट यूजिंग अ एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोसेस. हमें ऐसे प्रोसेस को यूज करना चाहिए जो एनवायरमेंट फ्रेंडली हो, ठीक है. एंड द सर्वाइवल ऑफ अवर प्लेनेट इज इन डेंजर. और अगर हम इस तरीके से करेंगे तो हमारा जो सर्वाइवल है वो इंक्रीज होगा. एंड दैट्स ऑल अबाउट दिस चैप्टर. दिस हाउ और जो डोमेस्टिक सीवेज है उसके अंदर हमें टॉक्सिक सब्सटेंस को ऐड नहीं करना चाहिए, उन्हें रिलीज कर देना चाहिए, ठीक है. पॉल्यूशन कंट्रोल रूल्स एनफोर्स बाय द गवर्नमेंट शुड बी स्ट्रिक्टली फॉलो. ये सबसे अच्छी चीज है कि भाई गवर्नमेंट ने जो भी रूल्स बनाए उनको स्ट्रिक्टली फॉलो. और एजुकेटिंग द पब्लिक अबाउट द हार्मफुल इफेक्ट ऑफ वाटर पॉल्यूशन और लोगों को एजुकेट करें कि तो इन कौन से मेथड्स को यूज करें जिससे वाटर पॉल्यूशन नहीं हो, उनके हार्मफुल इफेक्ट्स को समझाएं. एक्सेसिव यूज जो फर्टिलाइजर्स का है, पेस्टिसाइड्स का है, वो कम हो. एंड वॉशिंग क्लॉथ्स, क्लीनिंग यूटेंसिल्स से जो भी वाटर बॉडीज लैक पॉन्ड शुड बी रेस्ट्रिक्टेड. इन सबको डायरेक्टली पॉन्ड में ट्रांसफर करने वाले जो मेथड्स हैं उनको रेस्ट्रिक्ट करना चाहिए, ओके. सो दैट्स ऑल अबाउट दिस चैप्टर. I hope you all are understanding.